अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू न्यू व्लॉग। उम्मीद है कि सब भाई खैरियत से होंगे। तो आज का टॉपिक है परिंदों के जो है जोड़ अपना आपको मादियों के हवाले से आपको कुछ मादियाँ वगैरह को शो करवाते हैं। 2-3 एक मादियों को आपको शो करवाते हैं। अब बताइएगा कैसी लगी है मादियाँ, आगे जोड़ों में डालेंगे मज़ा भी आएगा। अभी एक तो आपके सामने बच्चा काफ़ी अच्छा उड़ रहा है, ठीक है। तो आगे और भी जोड़ों में डालेंगे। आप बताइएगा कैसे कैसी हमारे पास जो है ना मिनिमम से ये एक हमारा सेटअप है। तो आप बताइएगा कि कैसी कैसी मादियाँ हमारे पास पड़ी हुई हैं, क्योंकि नर का तो आपको शौक है। नर तो हमारे पास बहुत ज़्यादा बहुत कीमती नर पड़े हुए हैं, लेकिन मादियों का आपको शौक करवाते हैं। अच्छा जी, ये आ गई है पहली मादी, ठीक है। टेढ़ी मादी सी है, आपको शो करवाता हूँ, चेक करें आँख इसकी। लाल सी आँख है, लाल सी आँख है। शौक करे इसका पूरे कबूतर का भी आप चेक करें। ये इसका पर का आप शौक करें, ठीक है। ये पूरा कबूतर आप पूरा चेक करें। मादी है ये हमारे पास, ठीक है। इसको भी इंशाल्लाह अगले जोड़ों में डालेंगे। पूरा कबूतर आपके सामने आ गया, ठीक हो गया। इसके अलावा दोबारा से आप आपका शौक करें, बताइएगा लाजमी। और जो चैनल पर नहीं, वो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब लाजमी करें। बकाया एक और मादी का भी आपको शौक करवाते हैं, वो भी आपको अच्छी लगेगी। अच्छा जी, ये एक और मादी लेकर, ये भी टेढ़ी ही है, इसका आपको शौक करवाता हूँ। इसकी भी आँख चेक करें, तेतली सी आँख है। मुझे बताइएगा दोनों में से कौन सी अच्छी आपको लगी है मादी, ठीक है। दोनों अच्छी है, लेकिन आपको सबसे अच्छी मादी कौन सी लगी है। अच्छा जी, ये एक और मादी लेकर, ये भी टेढ़ी ही है, इसका आपको शौक करवाता हूँ। इसकी भी आँख चेक करें, तेतली सी आँख है। मुझे बताइएगा दोनों में से कौन सी अच्छी आपको लगी है मादी, ठीक है। दोनों अच्छी है, लेकिन आपको सबसे अच्छी मादी कौन सी लगी है, ये चेक करके बताइएगा कैसी मादी है। बकाया ये पार इसका चेक करें, ब्रीक पारस इसका ये वाला पार आपको चेक करवाते हैं। एक मिनट, ठीक है। ये पूरी मादी है। तो मुझे बताइएगा कि आपको कौन सी मादी अच्छी लगी है। मैंने कहा 2-1 मादियों को आपको शौक ही करवा दें, अच्छी सी मादी निकाल के। तो बताइएगा कि इन मादियों को भी आगे जोड़ों में डालना। मिनिमम तो सेटअप है, इंशाल्लाह अच्छा से सेटअप बनाएंगे, और तो ताकि अच्छे अच्छे बच्चे हैं और उड़ाएंगे। आपको चेक करवाएंगे कि किसका क्या रिज़ल्ट आ रहा है ना। इंशाल्लाह बस 2-1 महीने हैं, 2-3 एक महीने। ठंडी का मौसम आपको पता है, 2-3 महीने आप मज़ीद रहेंगे गर्म। उसके बाद आपको पता है ठंडा हो जाएगा इंशाल्लाह अल्लाह के हुक्म से। वैसे तो यहाँ के मौसम का पता नहीं होता, कभी कभार ऐसा भी होता है 2 दिन गर्मी पड़े, तीसरे दिन वैसे ही गर्मी का जोर टूट जाता है, क्योंकि यहाँ पे एट अ टाइम जो है ना गर्मी नहीं रहती। ठंडी का मौसम है ही ऐसा। 2 दिन अगर गर्मी पड़ी है, तीसरे दिन या तो बादल आ जाएंगे, या तो कहीं किसी दूसरे शहर में बारिश होकर मौसम का जोर टूट जाएगा, या खुद इधर बारिश हो जाती है। यहाँ पे मौसम जो है ना ख़तरनाक से चलता रहता है, क्योंकि आपको पता है आगे जो है ना कुछ इलाके ऐसे हैं, शहर ऐसे हैं जो ठंडे हैं, तो जिस वजह से ना फिर ये बीच में ऐसे ऊंच नीचे लगा रहता है। वो कहा इंशाल्लाह सीज़न आएगा, सीज़न में आपको प्रॉपर जोड़े लगाने का बताने का हर चीज़ का बताऊँगा, इलाज भी बताया करूँगा इंशाल्लाह आपको। हमारा एक लाखा सा कबूतर है जो अभी कुछ दिन पहले सेट हो गया, तो इंशाल्लाह जो है अपना सेट हो गया, तो इंशाल्लाह उसका ट्रीटमेंट आप उनके साथ नहीं शेयर किया था, तो वो भी शेयर कर दूँगा। आगे और भी ट्रीटमेंट इंशाल्लाह जो है ना सारी आपको अपडेट देता रहूँगा। इजाज़त मिलते हैं किसी के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।